अभी यहाँ से हम वापस घर के लिए जा रहे हैं। बाइक चेंज कर दिया है, थोड़ा वीडियो सेटअप चेंज कर दिया है, कैमरा जो डिस्टेंस था। अब एक बार फिर दोबारा चेक करेंगे हाई आरपीएम के ऊपर कैसी नॉइस आ रही है। 50-60 की स्पीड में चल रहे हैं अभी हम। माइक थोड़ा सा मेरा जस्ट पीछे की तरफ लगा हुआ है ईयर के पास में। स्पीड देने से पहले ब्रेक करा जाते हैं, ये भी बड़ा पंगा ही है। और दूसरी बात फिर वो ग्लास ब्लैक है तो ज़्यादा तेज़ चला भी नहीं सकते। 10:30 बजे हम दोबारा एक बार फिर इस लेवल पे मोटो व्लॉगिंग की तैयारी कर रहे हैं कि 10:30 बजे भी हम माइक चेक कर रहे हैं कौन सा माइक सही है कौन सा नहीं है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है इसकी, अभी तक मेरे को इजी वन में लगी है। क्वालिटी का नहीं बोल सकता मैं, सबसे बैटरी का, क्योंकि अभी तक मैंने बैटरी का चलाया नहीं है। कैमरे से एक्शन कैमरा तो मैं बता नहीं सकता कितनी चलती है कितनी नहीं, बट हाँ माइक का ज़रूर मैं फेस कर रहा हूँ। इन्हों को अब स्टार्टिंग में एक इशू आया था कि टाइप सी दे नहीं रहे थे, अब इन्होंने टाइप सी दे दिया, बट उसके बावजूद भी जो है उसकी वॉइस अच्छी है नहीं। आउटसाइड नॉइस बहुत ज़्यादा कैप्चर कर रहे हैं। यहाँ पे तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। अब ये तो बिल्कुल स्लो स्पीड है, तो यहाँ पे तो मेरे को लगता है ठीक ही मिलेगी, बट कोई नहीं, एक छोटा सा ट्रायल हो चुका है। अगर ठीक लगी मुझे 50-60% भी, तो कल फिर एक बार शूट करके देखूँगा। वैसे तो मैं 3-4 बार कर चुका हूँ इस पर इजी वन के एक्शन कैमरा का जो माइक है। 2 बार, एक बार बोया का नहीं लगाया एक्चुअली, बोया के अलावा मेरे पास 3.5 mm का 2 अलग थे, वो मैंने लगा के देखे थे। एक में तो ठीक निकली थी, बट वो मैं फ़ोन से रिकॉर्ड करा था उस टाइम पे, वो वीडियो कल रात की बात थी। और अभी एक और चेक किया था, उसके अंदर सपोर्ट करा नहीं इजी वन ने, अलग से जो मैंने लगाया था कनेक्टर, दूसरा कनेक्टर मंगाऊंगा अगर ये सक्सेस नहीं होता है तो। अगर फिर भी नहीं होता तो शायद एक कैसोन का है, वो अभी तो कुछ डिसाइड हुआ नहीं है, बट चेक करेंगे जो भी होता है इसके बाद। एक बार फिर आप सीधा बाइक अंदर ही करूँगा, दोबारा कोई जाने का मतलब है नहीं। रिजर्व गाड़ी वैसे भी लग चुकी है। एक तो ये रोड ऐसा है, क्या घटिया गाड़ी चलाती हो यार। यहाँ वीडियो को भी एंड कर रहे हैं।